टिकट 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 नहीं हुआ। अरे भाई टीटी टिकट चेक कर रहा है। टिकट चेक कर रहा है तो इतना हड़बड़ा काहे ला रहा भाई? रुको कुछ हम बिहारी दिमाग लगाते हैं, तुम यहीं पर हो ठीक ना? ठीक हम है। बिहारी दिमाग लगा के आते हैं। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? लेकिन एक सेकंड, साला टीटी बाथरूम में गया है, टिकट चेक करेगा, इसको अंदर ही बंद कर देते हैं। रहो अंदर ही। साला टीटी का तो टिकट चेक करेगा। चलो अब सारा डर खत्म हो गया, आराम से। क्या किया? अरे आराम से अब सूत के चलेंगे। अरे नहीं जानता है, टीटी को टिकट चेक करते करते पेशाब लग गया, बाथरूम में घुस गया, उसको बाथरूम में बंद कर दिए। अच्छा आप तो चलो अब सूत के चलेंगे। हम बिहारी दिमाग लगा दिए ना। हाँ, बहुत अच्छा दिमाग लगाया। चलो अब